ऐसा कहते हैं कि चेरापूंजी के बाद हिंदुस्तान में ही नहीं शायद दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश धर्मशाला में गिरती है। तो दोस्तों आज आपको दिखाता हूँ सीज़न की पहली बारिश हो रही है और एक छोटा सा वॉक लेता हूँ और देखते हैं कि ये बारिश है कैसी। ये देखिए और ये है मेरा हाल। देखिए मास्क अभी भी पहना हूँ बरसात में भी। तो ये है मेरे घर का एरिया। इस एरिया का नाम है सिद्धपुर। ये धर्मशाला में इतनी ज़ोर की बिजली गिरी है कि मैं बोल भी नहीं पा रहा हूँ ठीक से। वापस दिखाता हूँ। मैं ज़्यादा देर बाहर नहीं घूमना चाहता क्योंकि काफ़ी ख़तरनाक बिजली कड़क रही है और यही तो बेहतर होगा। मैं 1 मिनट कुछ नहीं बोलूँगा, आप सिर्फ सुनते जाइए इस आसमान को। यहाँ पे जितनी बिजली गिरती है शायद मैंने ज़िंदगी में ना देखी इतनी बिजली। There's so much of electricity. It's amazing. This is how monsoon looks like in a mountain like. ये mountains का monsoon. ऐसा लग रहा है दिवाली आ गई है, इतने पटाखे फूट रहे हैं। आगे चलते ही बिजली मेरे ऊपर आ रही है। मुझे जल्दी घर जाना चाहिए क्योंकि यहाँ पे हवाओं की स्पीड से पेड़ भी गिर जाते हैं। इट्स नॉट वेरी सेफ टू गो आउट। तो फ्रेंड्स मैं ठीक ठाक घर वापस आ गया हूँ। अपना कैमरा बंद कर रहा हूँ, इसको एडिट करके आपको ज़रूर दिखाऊंगा यहाँ पे बरसात होती कैसी है। ऑलराइट, सब ख्याल रखिए, सेफ रहिए एंड आई विल स्पीक टू यू सून।